अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो आज जी मेरे बच्चों ने फरमाइश की कि मम्मा आज हमें पुलाव बना के दें, चिकन पुलाव। तो मैंने कहा चलें जी आज चिकन पुलाव बनाते हैं। तो चलें इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले मैंने ऑयल में प्याज को डाला। प्याज हम गोल्डन करेंगे। जितने आपने चावलों का रंग निकालना है उतना ही आप ये प्याज को गोल्डन करें। कुछ लोगों को लाइट ब्राउन से चावल अच्छे लगते हैं, कुछ को ज़्यादा लगते हैं। मुझे तो ज़्यादा ब्राउन से चावल अच्छे से लगते हैं, कलर हो उनका। तो मैंने इसलिए काफ़ी जो प्याज़ों का कलर है ना वो निकाल लिया। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे। काफ़ी ब्राउन मैंने प्याज का कलर कर लिया है। तो अब इसमें हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। 2 से 3 स्पून मैं इसमें लहसुन और अदरक के पेस्ट के डाल दूँगी। पेस्ट डाल के थोड़ा सा पकाएंगे इसे हम। अब इसमें ये मैंने मसाले लिए हैं। गरम मसाला मैंने लिया है, प्याज कह रही हूँ, नमक लिया है, हल्दी ली है, और मैंने पुलाव मसाला लिया है शान पुलाव मसाला लिया है। तो वो ये हम डाल देंगे सारे मसाले इसमें। अब इसमें साथ ही मैंने 2 कटे हुए टमाटर और 1 सब्ज़ मिर्च कटी हुई वो डाल देंगे इसमें। अब इन सारे मसालों को हम पका लेंगे अच्छे से ताकि टमाटर हमारे गल जाएं। तो जब जी मसाला हम भून लेंगे, ऑयल सेपरेट हो जाएगा, तो इसमें हम जी चिकन डाल देंगे। चिकन को हमने अच्छे से वॉश करके रख लिया था। तो अब हम इसमें चिकन डाल के तो चिकन को हम भूनेंगे अच्छे से। तब तक भूनेंगे कि ये चिकन का जो सारा पानी है वो ड्राई हो जाए। अच्छे से हमने चिकन की बुनाई कर लेनी है। जब चिकन की अच्छे से बुनाई हो जाए तो इसमें हम पानी डालेंगे। पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा। चावल अगर पहले वॉश करके रखे हैं तो फिर कम पानी डालिएगा। अगर आपने थोड़ी देर पहले वॉश किए हैं तो फिर आप ज़्यादा पानी डाल दीजिएगा। तो मैंने 2 गिलास चावलों के लिए हैं, तो मैं इसमें 3 गिलास जो है मैं पानी के डाल दूँगी। और पानी को हम 3 से 4 बॉयल आने देंगे ताकि चिकन वगैरह भी हमारा अच्छे से पक जाए। ये जी चिकन को बॉयल आ चुका है। तो अब इसमें हम चावल डाल देंगे। चावल डाल के तो इसको हम अच्छे से सारे चावलों को मसाले में मिक्स कर देंगे और पानी ड्राई होने का इंतज़ार करेंगे। जब सारा पानी ड्राई हो जाएगा तो इसको हम 10 मिनट के लिए दम पे रख देंगे। 10 से 15 मिनट के लिए भी आप दम पे रख सकते हैं। तो ये 10 मिनट हो चुके हैं। तो ये हमारा पुलाव जो है ये रेडी है। ये मज़ेदार सा पुलाव हमारा तैयार है।